Hello friends, I am Shaurya Mishra. Welcome you to your own YouTube channel, Vision Care Advisor. Friends, in this video, we will discuss about astigmatic fan. So, हम इस वीडियो में astigmatic fan के बारे में बात करेंगे. हम बात करेंगे कि astigmatic fan क्या होते हैं, astigmatic fan का principle क्या है, astigmatic fan कैसे work करते हैं, everything about astigmatic fan. So, without taking much time, let's get started. So, firstly, we will discuss what is astigmatic fan. Friends, the astigmatic fan technique is used in subjective refraction to determine the correct cylindrical lens, axis and the power, if present. दोस्तों, हम बात करेंगे कि astigmatic fan technique का इस्तेमाल हम cylindrical power और उसका axis check करने के लिए करते हैं. अगर आईज में कुछ सिलेंड्रिकल पावर है तो एस्टिग्मेटिक फैन एक सब्जेक्टिव रिफ्रेक्शन है जो पेशेंट के रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है. द एस्टिग्मेटिक टेस्ट चार्ट कंसिस्ट ऑफ अ सीरीज ऑफ ए रेडिएटिंग लाइंस गैप स्पेस्ड मोस्टली एट 10 डिग्रीज 15 डिग्रीज और 30 डिग्रीज इंटरवल्स टू वन अनदर एंड अरेंज्ड आफ्टर द मैनर ऑफ रेज ऑफ राइजिंग द सन. मतलब एस्टिग्मेटिक फैन चार्ट एक रेडिएटिंग लाइन की तरह जस्ट लाइक रेज ऑफ राइजिंग द सन होता है जो 10 डिग्री 15 डिग्री और 30 डिग्री के इंटरवल्स पर होता है. द 10 डिग्री स्पेसिंग और गैपिंग गिव्स बेटर एक्यूरेसी बट मे बी कंफ्यूजिंग इन स्मॉल अमाउंट ऑफ एस्टिग्मेटिज्म. दैट्स व्हाई सम आई केयर प्रैक्टिशनर्स प्रिफर द वाइडर स्पेसिंग जस्ट लाइक 15 डिग्रीज और 30 डिग्रीज. तो ये 10 डिग्री के स्पेस पर होता है जो बेटर एक्यूरेसी देता है, लेकिन अगर स्मॉल अमाउंट का एस्टिग्मेटिज्म है तो उसमें ये एक्यूरेसी कम आती है. इसीलिए मोस्ट ऑफ द आई केयर प्रैक्टिशनर प्रेफर करते हैं 15 डिग्री या 30 डिग्री के इंटरवल पर. ठीक है, तो जैसा कि तुम स्क्रीन पर एस्टिग्मेटिक फैन के चार्ट को देख सकते हो, इस चार्ट में 0 से लेकर के 180 डिग्री तक 10 डिग्री के गैप में होता है, लेकिन कुछ एस्टिग्मेटिक फैन 15 डिग्री और 30 डिग्री के इंटरवल्स पर भी आते हैं. There is a central panel of astigmatic fan carrying a V and two sets of mutually perpendicular lines. The V and block simultaneously can be rotated through 180 degrees. तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि astigmatic fan के सेंटर में एक V shape का दो सेट होता है जो 180 डिग्री तक का रोटेट होता है. So let's know what is the procedure to check the astigmatism and its axis. Firstly, show the Snellen chart to the patient and put the trial frame on the patient's face. Then occlude one eye of the patient and give the best visual acuity by giving the best spherical correction. तो सबसे पहले हम Snellen chart को ओपन करेंगे और पेशेंट के फेस पर ट्रायल फ्रेम रख देंगे. फिर हम एक आंख को occlude कर देंगे. Then हम best spherical correction देंगे जिससे best visual acuity मिल सके. After giving the spherical correction, change the screen and show the astigmatic fan. Then ask the patient to look at the astigmatic fan and the patient should be fogged in the testing eye with +1 diopter sphere without any cylindrical lens in trial frame. मतलब हम +1 diopter sphere से fog तो करेंगे, but trial frame में cylindrical lens use नहीं करना है, ठीक है? And fog is important because fogging makes the eye in a compound myopic astigmatism. It means both the vertical and horizontal meridian are comes in front of the retina. So fog इसलिए जरूरी है क्योंकि जब हम fog करते हैं तो patient की eye compound myopic astigmatism में आ जाती है. मतलब दोनों vertical और horizontal meridian retina के पहले image बनाते हैं. Friends, तो जैसा कि हम जानते हैं कि जब लाइट दो मेरिडियंस पे फोकस होती है, इट मींस एस्टिग्मेटिज्म इज प्रेजेंट. सो लेट्स नो व्हेन एस्टिग्मेटिज्म इज प्रेजेंट इन द आईज, हाउ लाइट ट्रेवल्स टू रीच द रेटिना. एक्चुअली एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट के कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझने के लिए चलिए जानते हैं कि एस्टिग्मेटिज्म में लाइट कैसे ट्रेवल करती है और इसके फोकल पॉइंट्स क्या क्या होते हैं. As we know, in astigmatism, the vertical meridian is more curved compared to horizontal meridian.
So, the vertical meridian light is focused much sooner compared to the horizontal meridian light. And by vertical meridian light focusing, that gives us the horizontal image. And by horizontal light meridian focusing, that gives us the vertical image. जैसा कि हम जानते हैं कि एस्टिग्मेटिज्म में दो मेरिडियन होते हैं, वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल। तो वर्टिकल मेरिडियन ज्यादा कर्व होते हैं, वो रेटिना के सबसे पहले फोकस करते हैं कंपेयर टू हॉरिजॉन्टल मेरिडियन। नाउ एज वी हैव ऑलरेडी फोग्ड एंड द पेशेंट आई इज इन कंपाउंड मायोपिक एस्टिग्मेटिज्म, सो दीज बोथ द मेरिडियन वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल आर नॉट नॉर्मल बिकॉज वी हैव ऑलरेडी एडेड द फोग्ड वैल्यू. And by adding the fogged value of convex lens in trial frame, we have pulled these two focal lines in front of the retina and the patient's eye become a compound myopic astigmatic condition. So, जैसा कि हमने fog value already put कर रखा है, तो fog value of plus lens क्या करता है? कि image को आगे की तरफ खींचता है और दोनों vertical और horizontal meridian retina के पहले focus करते हैं. So, between these two meridians, the horizontal meridian is the closest meridian to the retina, will always be clearer and the axis of minus cylinder can be identified by this meridian. So, जैसा कि हम देख सकते हैं कि horizontal meridian retina के सबसे closest है compared to vertical meridian. और जो meridian retina के सबसे closest है, वो better vision देता है. तो हमें vertical meridian को correct करने की जरूरत है, जिससे हमें minus cylindrical findings मिलती हैं. As we told you that this horizontal image is formed from vertical meridian and this vertical image is formed from the horizontal meridian. So, जैसा कि मैंने पहले बताया है कि horizontal image vertical meridian से आता है और vertical image horizontal meridian से आता है. So, जैसा कि हम इस image में देख सकते हैं कि ये दोनों image retina के पहले बन रही हैं. So, we have to push these image onto the retina. ठीक है? जैसा कि हम जानते हैं कि कॉनकेव लेंस यानी माइनस पावर हमेशा इमेज को पुश करता है यानी आगे की तरफ धकेलता है. ओके, तो हम यहां माइनस लेंस यूज करेंगे, लेकिन हमें केवल वन मेरिडियन को पुश करना है, यानी कि केवल हमें वर्टिकल इमेज को पुश करना है. और वर्टिकल इमेज कहां से आता है? हॉरिजॉन्टल मेरिडियन से. इसलिए हमें यहां ओनली वन मेरिडियन को पुश करना है, जिसके लिए हम माइनस सिलिंड्रिकल यूज करेंगे और इस वर्टिकल इमेज को इस हॉरिजॉन्टल इमेज तक पहुंचाएंगे और ये वर्टिकल इमेज और हॉरिजॉन्टल इमेज यहां पे कोलैप्स हो जाएंगे और एक पॉइंट इमेज बनाएंगे एट द प्लेस ऑफ हॉरिजॉन्टल इमेज. ठीक है? आई मीन टू से दैट दिस इज आवर हॉरिजॉन्टल इमेज एंड दिस इज आवर वर्टिकल इमेज. इफ वी विल प्लेस दिस वर्टिकल इमेज एट द प्लेस ऑफ हॉरिजॉन्टल इमेज सो दैट इंस्टेड ऑफ टू फोकल लाइंस आई विल गेट वन सिंगल फोकल पॉइंट. So, when we add the minus cylinder lens, this minus cylinder lens gradually will push the other meridian, yani ki vertical meridian, closer to the previous meridian, yani ki horizontal meridian, which is already closer to the retina until they form a single focal point. So, minus cylinder should be preferable. So, ye minus cylindrical lens vertical meridian ko horizontal meridian ki taraf push karega, jahan pe hume ek single focal point milega. इसीलिए माइनस सिलिंड्रिकल लेंसेज प्रिफरेबल होता है. सो लेट्स नो व्हाट हैपेंड इफ वी ऐड प्लस सिलिंड्रिकल लेंस. तो चलिए अब जान लेते हैं कि अगर हम प्लस सिलिंड्रिकल लेंस यूज करेंगे तो क्या होगा. बाय एडिंग अ प्लस सिलेंडर विल ब्रिंग द मेरिडियन क्लोजर टू द रेटिना फर्दर अहेड इनसाइड द आई क्रिएटिंग अ मच ब्लर्ड इमेज ऑफ पैन टारगेट. दिस ब्लर्ड इफेक्ट विल नॉट अलाउ एनी रिस्पॉन्स ऑन सब्जेक्टिव टेस्टिंग. तो अगर हम प्लस सिलिंड्रिकल यूज करते हैं तो प्लस सिलिंड्रिकल और इमेज को क्या करेगा? आगे की तरफ खींचेगा और जिससे ब्लर्ड इमेज बनेगा और ये ब्लर्ड इमेज होने की वजह से सब्जेक्टिव टेस्टिंग में पेशेंट अच्छा रिस्पांस नहीं कर पाएगा. तो फ्रेंड्स अब हम आगे बढ़ते हैं. आफ्टर गिविंग द बेस्ट स्फेरिकल पावर वी हैव टू एड प्लस वन डॉप्टर स्फीयर फॉर फॉगिंग एंड दिस फॉग वैल्यू लेंस शुड ब्लर द विजन एटलीस्ट टू लाइंस ऑफ स्नेल एंड चार्ट. तो जब हम प्लस वन डायप्टर स्फीयर फॉग वैल्यू ऐड करेंगे तो ये दो लाइन तक स्लेनन चार्ट को ब्लर करेगा. आफ्टर एडिंग द फॉगिंग वैल्यू इन ट्रायल फ्रेम आस्क्ड द पेशेंट टू लुक एट द एस्टिग्मेटिक पैन चार्ट देन आस्क्ड क्वेश्चन टू पेशेंट दैट काइंडली लेट मी नो विच लाइन ऑन द एस्टिग्मेटिक चार्ट इज ब्लैकेस्ट शार्पेस्ट एंड क्लियरेस्ट. तो फॉग वैल्यू पुट करने के बाद में हमें पेशेंट से पूछना है कि कौन सी लाइन सबसे ज्यादा डार्क है, शार्प है और क्लियर है.
Now, according to patient's response, the interpretation would be accordingly. ठीक है? तो अब हम patient के response के accordingly interpretation करेंगे कि क्या-क्या possibilities हैं. ठीक है? तो पहला होगा, when an astigmatic eye is correctly fogged, the axis of correcting cylinder is at perpendicular to the clearest line. तो अगर हमने fogging value put कर दिया है और patient जैसा response करता है, मान लीजिए पेशेंट बताता है कि 90 डिग्री पर मुझे ज्यादा क्लियर दिख रहा है तो जो हमारी एक्सिस की फाइंडिंग्स होंगी वो क्लियरेस्ट लाइन के जस्ट परपेंडिकुलर होंगी यानी अगर पेशेंट 90 डिग्री बता रहा है तो जो एक्सिस फाइंडिंग होगी वो 180 डिग्री होगी जो भी वैल्यू पेशेंट बताता है उसमें हमें 90 डिग्री ऐड कर देना है जैसा कि हम जानते हैं कि जो भी सिलिंड्रिकल लेंस का एक्सिस होता है माइनस जैसा कि हम जानते हैं कि माइनस पावर में जो भी सिलिंड्रिकल लेंस का एक्सिस होता है वहां पर पावर नहीं होती है उसके जस्ट 90 डिग्री के अपोजिट साइड पर पावर मिलता है पेशेंट को सो दैट्स द थिंग कि हमें क्लियरेस्ट लाइन के जस्ट परपेंडिकुलर यानी कि जो भी वैल्यू बताएगा उसमें हमें 90 डिग्री ऐड कर देना है या 90 डिग्री लेस कर देना है ओके सेकंड इंटरप्रिटेशन होगा कि इफ एस्टिग्मेटिज्म इज नॉट प्रेजेंट ऑल द लाइंस विल अपीयर इक्वली क्लियरर शार्पर एंड डार्कर तो अगर पेशेंट में कोई भी एस्टिग्मेटिज्म नहीं है तो जब आप एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट करेंगे यानी जब आप एस्टिग्मेटिक फैन को दिखाएंगे तो पेशेंट बताएगा कि उसको सारी लाइनें इक्वली शार्प डार्क और क्लियर दिख रही हैं इफ एस्टिग्मेटिज्म इज प्रेजेंट वन और मोर लाइंस ऑफ एस्टिग्मेटिक फैन चार्ट विल अपीयर क्लियरर शार्पर एंड डार्कर देन द अदर्स मतलब अगर इस पेशेंट में एस्टिग्मेटिज्म है तो पेशेंट बताएगा कि एक या उससे ज्यादा लाइन उसको बेटर दिख रहा है तो जो भी लाइन उसको सबसे ज्यादा क्लियर दिख रहा है सबसे ज्यादा शार्प और डार्क दिख रहा है वो हमारी फाइंडिंग होगी इंटरप्रिटेशन 4 होगा देन द कॉनकेव लेंस इज एडेड इन द ट्रायल फ्रेम एट द राइट एंगल टू द क्लियरेस्ट लाइन एंड सिलेंडर पावर इज इंक्रीज्ड अंटिल ऑल लाइंस आर इक्वली क्लियर दैट इज कंसीडर्ड द पेशेंट्स सिलिंड्रिकल पावर करेक्शन तो हमें अभी तक सिलिंड्रिकल पावर का एक्सिस मिल गया था थर्ड इंटरप्रिटेशन पे अब हम सिलिंड्रिकल नंबर ट्रायल फ्रेम में इंक्रीज करेंगे सिलिंड्रिकल पावर हम तब तक इंक्रीज करेंगे जब तक पेशेंट ये नहीं बताता है कि अभी मुझे सारी लाइनें इक्वली क्लियर दिख रही हैं। तो अब हमें सिलिंड्रिकल पावर की वैल्यू भी पता चल गई नाउ स्टार्ट द डीफॉग बाय रिड्यूसिंग 0.25 डॉप्टर स्टेप्स ऑफ स्फीयर एंड मॉनिटर द विजन एट ईच स्टेप अंटिल द हाईएस्ट पॉजिटिव स्फीयर पावर विच गिव्स बेस्ट विजन इन ऑब्टेंड तो अब हमें डीफॉग स्टार्ट करना है यानी हमें -0.25 डायोप्टर स्फीयर पुट करते रहना है जब तक कि पेशेंट को बेस्ट विजन नहीं मिल जाता है और ये उसका कंप्लीट रिफ्रैक्शन होगा तो अब हम आगे चलते हैं और जानते हैं कि एस्टिग्मेटिक फैन के एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या हैं तो फर्स्टली वी विल डिस्कस द एडवांटेजेस तो पहले हम जानते हैं कि इसका एडवांटेज क्या है क्या-क्या बेनिफिट्स हैं एस्टिग्मेटिक फैन के सो नंबर 1 नो स्पेशल इंस्ट्रूमेंट रिक्वायर्ड फॉर एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट हमारे पास एक ट्रायल फ्रेम होना चाहिए और एक एस्टिमेटिक फैन चार्ट होना चाहिए दिस इज सफिशिएंट तो हमें कोई स्पेशल इंस्ट्रूमेंट की जरूरत नहीं है नंबर 2 इजी टू परफॉर्म फॉर स्क्रीनिंग नंबर 3 इजी टू कम्युनिकेट एंड परफॉर्म विद हाई अमाउंट ऑफ एस्टिग्मेटिज्म सो अगर हाई अमाउंट का एस्टिग्मेटिज्म है मतलब एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट हाई सिलिंड्रिकल पावर्स के लिए बेस्ट होता है बिकॉज पेशेंट इसमें अच्छे से रिकॉग्नाइज कर सकता है कौन सी लाइन में ज्यादा बेस्ट क्लैरिटी है तो ये हाई अमाउंट के एस्टिग्मेटिज्म में बेस्ट होता है एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट कैन गिव बेस्ट एक्यूरेसी विद माइनस सिलेंडर इन ट्रायल फ्रेम और फोरोप्टर तो एस्टिग्मेटिक फैन की फाइंडिंग्स बेस्ट माइनस सिलिंड्रिकल में आती है सक्सेसफुल इन पेशेंट्स विद एम्ब्लायोपिया एंड कॉर्नियल ओपेसिटी वेयर रेटिनोस्कोपिक फाइंडिंग्स आर नॉट पॉसिबल कोई पेशेंट एम्ब्लायोपिक है और कॉर्नियल ओपेसिटी है जिसमें रेटिनोस्कोपिक फाइंडिंग्स करना पॉसिबल नहीं है उस केस में हम एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट का यूज करते हैं सो दीज आर द एडवांटेज ऑफ द एस्टिग्मेटिक फैन तो अभी हम डिस्कस करेंगे कि एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट का डिसएडवांटेज क्या है दोस्तों देयर इज नो स्पेसिफिक डिसएडवांटेज ऑफ एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट बट वन ऑफ द मोस्ट डिसएडवांटेज इज दैट पेशेंट कैन नॉट डिफरेंशिएट इन स्मॉल अमाउंट ऑफ एस्टिग्मेटिज्म दोस्तों एस्टिग्मेटिक फैन का कोई भी स्पेशल डिसएडवांटेज नहीं है लेकिन स्मॉल अमाउंट ऑफ एस्टिग्मेटिज्म में पेशेंट को डिफरेंशिएट करना थोड़ा मुश्किल होता है सो दीज आर द डिसएडवांटेज ऑफ द एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट
सो लेट्स क्विकली समराइज द एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट। तो चलिए हम क्विकली समराइज कर लेते हैं कि एस्टिग्मेटिक फैन टेस्ट हम कैसे करेंगे, ताकि आपका कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। तो सबसे पहले हम स्नेलन चार्ट को ओपन करेंगे, फिर हम ट्रायल फ्रेम पेशेंट को पहना देंगे और ट्रायल फ्रेम में एक आंख को ब्लॉक करेंगे। अब जिस आंख को हमें टेस्ट करना है उसमें कंप्लीट स्फेरिकल करेक्शन देंगे। आफ्टर दैट हम प्लस एक डॉप्टर स्फेयर पुट कर देंगे फॉगिंग के लिए, बट हमें यहाँ पे फॉगिंग नहीं करना है, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, जब हम पेशेंट को प्लस वन डॉप्टर स्फेयर पुट कर देंगे तो पेशेंट का कम से कम दो लाइन स्नेलन चार्ट ब्लर हो जाएगा। नाउ आस्क द पेशेंट विच लाइन डू यू सी द शार्पेस्ट डार्केस्ट एंड क्लियरेस्ट। तो हमें ये पूछना है कि कौन सी लाइन शार्प डार्क एंड क्लियरर है। अगर पेशेंट बोलता है कि उसे 90 डिग्री पे शार्पेस्ट डार्केस्ट एंड क्लियरर है, तो एक्सिस वुड बी परपेंडिकुलर टू द एक्सिस ऑफ डार्केस्ट एंड शार्पेस्ट लाइन। मतलब अगर वो 90 डिग्री बोलेगा तो हमें उसका जस्ट परपेंडिकुलर एक्सिस फाइंडिंग करना है, यानी इस केस में 90 का परपेंडिकुलर 180 डिग्री होगा। देन हमें सिलिंड्रिकल पावर को इंक्रीज करना है जब तक सभी लाइंस इक्वली शार्प क्लियर और डार्क नहीं हो जाती, जो हमें सिलिंड्रिकल पावर की वैल्यू देगा। तो हमने सिलिंड्रिकल पावर करेक्ट कर लिया, सिलिंड्रिकल एक्सिस करेक्ट कर लिया। अब हम डीफॉग स्टार्ट करेंगे बाय पुटिंग -0.25 डॉप्टर स्फीयर। तो हमें -0.25 डॉप्टर स्फीयर ऐड करते रहना है जब तक कि पेशेंट को बेस्ट विजुअल एक्यूटी नहीं मिल जाती। थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट्स। Please do remember to get check your vision yearly and see the world clearly.